सुरुचि की रसोई में आपका स्वागत है। सर्दियों में कफ, कोल्ड, जॉइंट पेन्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं, तो आज मैं आपको उसके लिए छोटे से लड्डू बनाना बताऊंगी जो आप बनाकर घर पर खाएं, जिससे आपका ब्लड प्यूरिफाई होगा। जॉइंट पेन्स, कफ, कोल्ड सब में आपको बहुत ही आराम मिलेगा और इसको बनाना इतना इजी है, मुश्किल से 5 मिनट भी नहीं लगते और ये लड्डू बनकर रेडी हो जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। एक गुड़ अजवाइन बनाना स्टार्ट करते हैं। उसके लिए हमने 150 ग्राम गुड़ लिया है। एक बड़ा टेबल स्पून हम इसमें घी का डाल रहे हैं, ये देसी घी है। हाफ टी स्पून सौंठ है, सौंठ अदरक के पाउडर को भी कहते हैं, इसको जिंजर पाउडर भी कहते हैं। 1 टेबल स्पून सौंफ ली है। 1 टीस्पून हमने इसमें तिल डाल रहे हैं। 1 टीस्पून अजवाइन। हाफ टी स्पून हम इसमें काली मिर्च का पाउडर हमने इसमें घी डाला है। गैस फ्लेम बिल्कुल लो पे कर दीजिएगा ताकि कोई भी ये सड़े नहीं। अजवाइन, सौंफ बहुत जल्दी बन जाती है। तिल, काली मिर्च, अदरक का पाउडर, जिंजर पाउडर, सौंठ। सिर्फ 2 से 3 मिनट में ये गुड़ अजवाइन वाला बनकर रेडी हो जाएगा। हल्का सा हम इसको थोड़ा सा भून लेते हैं ताकि बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाए तिल का, सौंफ का। देखिए 1 मिनट ही हमने इनको भुनना है, आप देख सकते हैं अच्छे से ये भुन गए हैं। अब इसके अंदर हम गुड़ डाल देंगे। मैंने गुड़ को क्रश कर लिया है ताकि वो जल्दी से मेल्ट हो जाए। इसमें मैं 1 टीस्पून पानी डाल रही हूँ ताकि गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाए। बस ये गुड़ मेल्ट हो जाएगा तो ये गुड़ अजवाइन बनकर रेडी हो जाएगा। गुड़ बहुत ही अच्छा, फुल ऑफ आयरन है, बहुत ही हेल्दी है, हमारे ब्लड को प्यूरिफाई करता है। सौंफ, काली मिर्च ये सर्दियों के लिए बहुत ही बढ़िया है। सभी चीज़ों की तासीर बहुत ही गर्म होती है जो सर्दियों में खानी बहुत अच्छी होती है। अगर आपको बार बार कफ, कोल्ड हो रहा है, फीवर नहीं उतर रहा है, तो आप इसको ऐसे बनाकर सर्दियों में खाने के बाद खाएं। खाना बहुत अच्छा से डाइजेस्ट हो जाएगा, एसिडिटी की प्रॉब्लम भी नहीं रहेगी। हम इसको मेल्ट कर देंगे। देखिए गुड़ मेल्ट हो गया है, आप देख सकते हैं कितनी इसमें से झाग आ रही है। इसको अभी एक बार हम चेक कर लेते हैं। हल्का सा पानी में मैं डालकर देख लेती हूँ। आप चाहें तो इसको ऐसे गरम भी खा सकते हैं, पर मैं इसकी छोटी छोटी सी गोलियां बना लेती हूँ ताकि इसको डेली खाना बहुत इजी हो जाता है। देखिए बहुत बढ़िया से ये बन गया है, इसका मतलब ये रेडी हो गया है। मैं गैस फ्लेम बंद कर दूंगी और इसको अब मैं ठंडा होने के लिए रख दूंगी। मैं इसमें नारियल का बुरा भी पाउडर भी डाल रही हूँ, है अगर आप, ये ऑप्शनल है, इससे इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा। अगर आप नहीं डालना चाहें तो आप मत डालिए, पर इससे इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा। बस अब मैं इसको हल्का सा ठंडा होने दूंगी, इतना ठंडा कि इसकी अच्छी सी गोलियां बन जाएं। चलिए अब इसके हम छोटी छोटी सी गोलियां बनाते हैं। देखिए आप चाहें तो इसको ऐसे भी बनाकर रख सकते हैं। मैं इसको नारियल के अंदर रोल कर देती हूँ, जिससे खाने में और भी टेस्टी हो जाती है और बच्चे भी खा लेते हैं। देखिए आप इसको घर पर जरूर बनाएं, ये खाने में भी टेस्टी है और हेल्दी बहुत ही ज़्यादा है। कफ, कोल्ड, जॉइंट पेन सबके लिए बहुत ही बेस्ट रेसिपी है। आप इसको खाना खाने के बाद खाएं और दूध के साथ आप इसको लीजिए, बहुत ही अच्छी लगेगी खाने में और बहुत ही टेस्टी है। हम गुड़ की पट्टी सब खाते हैं, पर आप इसको बनाकर जरूर खाएं और मुझे जरूर बताएं आपकी रेसिपी कैसी बनी और आपको ये कैसी लगी। मैं ऐसे ही सारी बना लूंगी। आप इसको चाहें तो स्क्वायर बना सकते हैं, पट्टी की तरह बना सकते हैं, पर मैं इसको छोटे छोटे लड्डू में ही बनाती हूँ। लीजिए गुड़ अजवाइन के लड्डू बनकर रेडी हैं। आप देखिए बहुत ही अच्छे बने हैं। मैंने इसको नारियल में रोल किया है, उससे इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा। आप इसको घर पर जरूर ट्राई कीजिए। कफ, कोल्ड सबके लिए बहुत ही बढ़िया ये लड्डू हैं। आप इसको जरूर खाएं और मुझे बताएं
आपकी ये रेसिपी कैसी बन रही है। आप मेरी इन रेसिपीज़ को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। अगर आपको ये रेसिपीज़ अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू।